मुझे मुंबई का कमाटीपुर में बेच डाला था। सब लोग ने हमको थूकता था, गाल देता था। मैं खुद को सुसाइड करने को सोच आए, फिर भी मुझे मौत नहीं आई। ट्रैफिकर कोई दूर गाँव से नहीं आएगा, किसी दूसरे देश से नहीं आएगा, ये हमारे बीच में ही कोई होगा। डर लागेपछि त्यो 1500 दिनसम्ममा के नखाने के नबोल्ने त्यस्तो भयो अरे। I'm in Kathmandu, Nepal's capital city and also its most populated one. Thousands of people travel to Kathmandu to seek a better life. Most of them are running away from a life of poverty and lack of opportunities. As of 2019, close to 11.4% of Nepalese people were unemployed. And that leads to the fact that about 1600 Nepalese people leave the country every day to find work elsewhere. Globalization has made it possible for people to dream big, but not all dreams have a happy ending. Human trafficking is the second largest criminal industry in the world, and it rakes in almost $32 billion. Over 150,000 people in South Asia fall into the trap of human trafficking every year. And Nepal, India, and Bangladesh top the list of countries affected by it. More worrying though is the fact that the trafficking of Nepalese women and children to India has jumped by over 500% in the last 5 years. In this episode of Roadblock, I'm going to try and figure out why the sex trafficking of women is so commonplace along the Nepal-India border. To better understand what women go through when they're faced with the prospect of trafficking, I'm going to meet Manisa. Manisa is a 21-year-old theatre artist who's trying to make it big in the world of cinema. But when she was 14, Manisa faced a very different future. She was nearly trafficked to India. Manisa, how was your childhood? It was a lot of fun. Dad didn't have a dad. My mom was a kid. I was in the time 6-7 years old. सानै थिएँ, सायद ड्याड नभएर पनि होला, गाउँको मान्छेहरू मेरो मामुसँग त्यति धेरै नबोल्ने यताउति सबै कुराहरू थियो। अनि पछि चाहिँ मलाई यो सबै भइसकेपछि चाहिँ मलाई थाहा पाएको, मेरो साथीहरूलाई सँगै पढ्ने मसँगै पढ्ने साथीहरूलाई 2-3 केटीहरू थियो, उनीहरूलाई हुन्छ नि तिमीहरूकै साथी मनिषा छ नि, अब यस्तो राम्रो छ यताउति, तिमीलाई पैसा दिन्छु यताउति भनेर हुन्छ नि, यस्तो के खानेकुरा यति मात्र खुवाइदेऊ अनि तिमीहरूले केही गर्नु पर्दैन, हामी तिमीहरूलाई पैसा दिन्छौँ अनि हामीहरू गइहाल्छौँ। म स्कुल गएँ अनि त्यसपछि त्यो के खानेकुराहरू दियो, मैले खाइदिएँ अनि त्यसपछि मलाई केही थाहा छैन। मैले सिधै जङ्गलमा भेटेको थिएँ, म 3 लोग्ने मान्छे थियो अनि एउटा आइमाई मान्छे थियो, अनि पचालबाट हिँड्यो अनि मेरो टाउको लाग्यो अनि त्यही म सुतेँ, अनि त्यसपछि उनीहरूले मसँग जबरजस्ती गर्यो 3 नै मलाई सबै कुराहरू, अनि त्यसपछि घाँस दाउरा काट्ने मान्छेहरू आए, आवाजहरू सुन्न थालेँ, म कराउन थालेँ, अनि त्यसपछि हस्पिटल लग्यो। हस्पिटल लगेपछि त्यो 1500 दिनसम्ममा के नखाने के नबोल्ने त्यस्तो भएको अरे। आप पुलिस के पास गए थे? मेरो ठुलबाबाहरूले मामाहरूले कुरा गरेको थियो पुलिसहरूसँग, मामुले कसैलाई हुन्छ नि अब घरतिर कसले के गर्यो भन्दा नि केही भएन, अनि 2 अनि सबै कुराहरू हुन्छ नि, म डिप्रेसनको औषधि सबै कुराहरू छोडिदिएको थिएँ त्यो बेला। मलाई त्यही गाउँमा बस्ने मन छैन, मलाई त्यहाँको मान्छेहरू पनि मन पर्दैन, कोही पनि नबोल्ने, हाम्रो घरतिर कोही नआउने, सबै कुराहरू चेन्ज भइसकेको थियो। पछि चाहिँ त्यहाँ मलाई राम्रै
मतलब राम्रो मान्थेन मलाई हुन्छ नि अब के गर्ने हो अब हुन्छ नि मसँग कोही नबोल्ने यताउति साथीहरू सबै मैले एसएलसी दिनुभन्दा अगाडि नै म काठमाडौँ आएँ अनि यतै दादासँग बसेँ अनि त्यसपछि एसएलसी दिन म गाउँ गएँ तुम्हारे दोस्तों ने कितना पैसा लिया था 5,000 Manisa was betrayed by those closest to her. These were girls her age, girls who went to school with her. She was made to feel less than by everyone around her upon her rescue. But her traffickers didn't succeed in taking her across the border into India. In order to understand what lies ahead for women who get trafficked to another country, I'm going to meet Charimaya Tamang. Charimaya was trafficked to India at a very young age. Today though, she heads Shakti Samoh, an organization that employs survivors of sex trafficking and which also helps in the rehabilitation of trafficked women. जब मैं छोटी था उस टाइम में थोड़ा सा चुलबुल करता था चलता था ज्यादा जब मैं गांव का थोड़ा ऊपर हिल में जंगल था उस जंगल में घास काटने के लिए जा रहा था तो उसी टाइम में चार लोग आकर मुझे कैप्चर किया लोग ने मुझे मारा पीटा मुझे कुछ खिलाकर बेहोश बना दिया उसके बाद में मेरा साथ क्या किया क्या हुआ मैंने क्या बोली नहीं बोली मुझे कुछ पता नहीं मुझे ट्रेन में डालकर लेके गई तो मैं ट्रैफिकिंग में पड़ी मुझे मुंबई का कमाटीपुर में भेज डाला था जब मुझे वहाँ पे ट्रैफिक किया सेकेंड डे के दिन में मैं खुद को सुसाइड करने को सोच आए फिर भी मुझे मौत नहीं आई थर्ड डे का दिन में मुझे रोथल में लेके गए कितने लोग मेरे तरफ का छोटे लोग था 20 से 25 तक का मारपीट चलता था गाल देता था हमको मर भी नहीं सकते निकल के भाग के भी कहाँ जाए 96 फरवरी 5 तारीख में पूरे कमरीपुर एरिया ढक लिया था पुलिस और सोशल वर्कर लोग ने और हमको निकल किया इस तरफ से हम रेस्क्यू हुआ और उस रेस्क्यू के बाद में हमारा गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट नहीं कर रहा था उस टाइम में क्योंकि इन लोग का बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है सिटीजनशिप कार्ड नहीं है तब तो जो आप लोग का सिनेमा हीरो सुनील सेट्ठी भाई सपोर्ट किया हमको उस टाइम में हम 128 लोग को फ्लाइट से लेके आए सुनील सेट्ठी भाई साहब ने वो पेमेंट किया जब फ्लाइट से काठमांडू का एयरपोर्ट में उतरा था तो फिर हमको इतना घबराहट हुआ क्योंकि यहाँ भी डिवाइड कर रहे इतने लोग मेरे लिए इतने लोग मेरे लिए बोलकर खींचा खींच कर रहा तो कहीं इन लोग ने भी हमको दूसरी जगह में बेचने के लिए नहीं लगा बोल के बहुत घबराए सब लोग ने हमको थूकता था गाल देता था हमारा ऊपर ब्लेम कर रहा था इन लोग बिगड़ चुके लोग के नेपाल में लेके जाएगा तो और लोग को भी बिगड़ देगा गुजरे हुए कल हमने जितना तकलीफ हुआ हमारा ये दोनों को हम पावर बना के आगे बढ़ना पड़ेगा बोल के शक्ति मीन्स पावर पावर ग्रुप नाम रखकर शक्ति समूह नाम रखकर हम आगे बढ़ गया It's amazing that despite everything that's happened to her, Charimaya didn't give up. Her organization, Shakti Samuh, began with 15 women, all of whom were survivors of human trafficking. Today, it employs close to 135 people. Charimaya's journey is proof of the fact that if women who have been rescued from a situation of trafficking actually get some support, they can build themselves back up. Maiti Nepal is one such support system that actively works in the fight against trafficking.
Maiti Nepal, an organization established since 1993 to specially prevent human trafficking, rescue them, rehabilitate them, enabling environment to reintegrate in the society. Our philosophy is to bring the culprit behind the bar and provide justice to the victim. So far, 1,600 traffickers being convicted. So how has India become such an easy transit point for traffickers? We have rescued 79 girls from Sri Lanka who have been trafficked via Indian airport to go to Middle East. And out of them, one girl, when she came here, we were surprised to see she's completely carrying somebody else's passport and she crossed Indian immigration. She traveled in the Indian Airlines. I think, where is the Indian policeman at the airport? Nobody checked. Traffickers and whole mafia network is able to manipulate whole system functioning. Both the government has to take this issue very, very seriously, and it is not that once you rescued and again you are kept in a homes, and they sometimes, even the girl said, it is better to be there than here, because the condition is, living condition, not good. I think it's a serious violation of human rights. Nepal is a landlocked nation flanked by India and China. And while the Himalayas act as a natural barrier between Nepal and China, between Nepal and India, there lies a long and unregulated border that runs up to almost 1,800 kilometers. Nepal and India also share a special relationship. In 1950, they signed a friendship treaty which allowed people to migrate to either of the countries. It meant that a Nepalese person could now not only just visit India, but also start a business, earn a living, and start a life. This is a central bus stop in Kathmandu, the city's busiest spot. All the long distance buses start from here. If you were to take a bus to Nepal Ganj, which is right at the border of Nepal and India, you'd be spending close to 500 and 1500 Nepali rupees and traveling for around 12 hours. But I want to see firsthand what happens right at the Nepal-India border, so I'm getting a ticket. Nepal Ganj is infamous for smuggling, drug-related crimes, the transport of fake currency, and most importantly, human trafficking. In order to understand how trafficking takes place right at this border, I'm going to meet Reena Singh. Reena works as a patrolling officer at Maiti Nepal. जो traffickers होते हैं, आप कैसे identify करते हैं? लड़की लोग चलती हैं, उन लोगों का मतलब हाव भाव से भी पता चल जाता है, जो daily रास्ता use करती है, जो बाहर से आते हैं, वो लोग भी identify हो जाते हैं। उसके बाद हम लोग पूछताछ करते हैं, घर कहाँ है, कैसे आई, किससे आई, कहाँ जा रही हैं आप लोग, जो क्वेश्चन इधर को कहते हैं उसी क्वेश्चन दूसरे वाले को भी करते हैं, तो क्वेश्चन में जब मैच नहीं खाता है उसमें पता चल जाता है। एक दिन में आप कितने लड़कियों को इंटरसेप्ट कर लेते हैं? इंटरसेप्ट कभी 8-10 भी हो जाते हैं ना, ये जरूरी नहीं है कि सब इंटरसेप्ट ही होते हैं, कितने को तो हम काउंसिलिंग करके भी भेजते हैं। आपके पास ऐसे भी केसेस आए जिसमें माँ बाप ने मना कर दिया लेने से? जी, आता है ऐसे भी। इतना मुश्किल क्यों है लड़कियों को इंटरसेप्ट करना या फिर मतलब उनको रोकना? पहले क्या था, लड़कियां लोग भी जाने वाले भी सीधे थे, दलाल उनको मिसयूज करते थे पहले ना। अभी तो क्या, लोग को इतना ब्रेन वॉश किया है कि वो लोग खुद झूठ बोल देती हैं, फेक डॉक्यूमेंट बना लेते हैं वो लोग, तो लोग लालच ज्यादा दिखाते हैं उन लोग की, यहाँ कुछ भी नहीं है, वहाँ विदेश में जाओगे इतना पैसा कमाओगे, ये करोगे, मतलब बड़े बड़े सपने दिखाते हैं ना वो लोग। कितने घर में तो ऐसा भी होता है कि वो लोग जाकर थोड़ा बहुत पैसा भी दे देते हैं कि तुम्हारे लड़के इतना कमा कर लाएगी, अभी इतना रख लो एडवांस में, कहते हैं, और घर वाले भी उन्हीं के साथ मिल जाते हैं, नहीं अच्छा काम है, खुद माँ बाप ही लेकर आते तो उसके क्या कर सकते हैं, बोले उसको भी रोकते हैं, उन माँ बाप को भी काउंसिलिंग करते हैं, कितने तो माँ बाप को हम लोग वापस भी किया है, रिस्की भी है कहीं कहीं, कहीं खुशी भी लगता है कि हमारे वजह से कितने लोग बचे हुए हैं कहीं करके। इट्स हार्टनिंग टू सी वुमेन लाइक रीना ट्राइंग टू टेक चार्ज ऑफ द सिचुएशन। However, the rot is too deep. The fact that women's bodies are still considered commodities, fit to be exchanged, means that we still have a long way to go.
For women who are rescued from India, their first stop back home is a safe house, where the often very long and painful journey towards rehabilitation begins for them. Namaste, hello, welcome. मैम, आप शक्ति समूह में कब से काम कर रही हैं? शक्ति समूह ट्रैफिकिंग सर्वाइवर्स ने एस्टैब्लिश किया है इसको. मैं भी एक ट्रैफिकिंग सर्वाइवर हूँ और इसी में अभी काम कर रही हूँ 2010 से. आपके हिसाब से एक ट्रैफिकर कौन है? जाने पहचाने लोग ही ट्रैफिकर हैं. ये अपनी बुआ, अपना काका, मामा, किसी किसी केस में अपने फादर. अगर आप बिल्कुल अननोन हो, मैं अननोन हूँ, मैं आपको कभी देखी नहीं हूँ, मैं आपको भरोसा कैसे करूँगी? भरोसा करने के लिए कोई ना कोई बहाना तो चाहिए. हम लोग यही बोलते हैं, ट्रैफिकर कोई दूर बगाव से नहीं आएगा, किसी दूसरे देश से नहीं आएगा. ट्रैफिकर आपके हमारे बीच में ही कोई होगा. अगर हम सजग नहीं रहे, हमारा भी ट्रैफिकिंग हो सकता है. इस एरिया में ऐसा कोई पैच है बॉर्डर का जो जहाँ पे मतलब कोई नहीं है, जो आप बोल रहे कि ट्रैफिकर्स आजकल वो वाला रास्ता यूज कर रहे हैं? जैसे नेपाल का गांव और इंडिया का गांव बिल्कुल टच है, सामने थोड़ा सा जंगल होगा. नेपाल के गांव के जो बकरियां हैं वो जाकर उधर का घास खाकर आती हैं. इस तरह का खुला बॉर्डर है, हर कोई जा सकता है इधर उधर का. नेपाल और इंडिया का एक जो एग्रीमेंट नहीं है वो जो रेस्क्यू और रिपार्टेशन के लिए इंडिया में होने की वजह से, जैसे नेपाल के पुलिस जाकर उन लोगों को निकाल नहीं सकते हैं. ये दो देश की बात है. वहाँ का कोर्ट का जो प्रोसेस है वो भी बहुत लंबा होता है. अगर प्रोसेस करते करते लड़कियाँ हॉस्टाइल भी हो जाती हैं कभी कभी. तो आप बता सकते हैं कि आप मोबिलाइज कैसे करते हैं? अभी नेपालगंज में हम लोगों ने 5 हमारे महिलाओं का ग्रुप है, 5 बच्चों का, 13 to 19. उन लोगों को हम लोग जैसे मंथली हम लोग मीटिंग बैठते हैं. Nirmala took me to watch a street play that has been scripted and performed by teenagers who volunteer with Shakti Samuh. इस बार तो नेपाल आया हूँ ना, तो बेहतरीन नेपाली चिड़िया लेके जाऊंगा. दीदी को इस बार 5 लाख से कम नहीं. Apart from spreading awareness through street plays, Shakti Samuh also conducts weekly meetings with the women of Nepalganj. These women are the informal network the organization relies upon to gather information about possible episodes of trafficking. I met them and we did talk about their work, but we also talked about their place in society, if times are at all changing, and what they believe needs to be done in order to better the lives of Nepalese women. हमारे टोल में ये हम जाने थे, अपने टोल में बता देवे कि घटना होए वाला है, जो होशियार रहा हो, मतलब जान से अपना बारे अपने अपने टोल में सब लोग 20 आदमी 20 टोल में बता दें तो सबका पता होगा ये बात के बारे में है कि घटना होए वाला है, कौन रास्ता जाए, कौन ना जाए, कैसे उठी बैठी, कैसे कैसे बोली बताई, व्यवहार करी, अच्छा शुद्ध वचन बोले से, शुद्ध व्यवहार करे से, शुद्ध रास्ता कोई बताई दी, नहीं जानू सी है वो हूँ बताई दी. जैसे लड़के लोग पढ़े गए और हम जाने से भी नहीं जानते हैं, तो उनका कोई दूसरा आदमी बकाए रहा है तो हम कह सके थे कि वही जगह खड़े रहो, हम आई बताई दी वो रास्ता जो जाओ ठीक. तो जब हम एक चेतना रही तो उनका बताई कहा, इसलिए हमने जैन लेकर तब समूह बनाए के जन चेतना के बारे में है जाना का. मतलब उसमें भेदभाव है. आप जो शिक्षित परिवार में हैं, पढ़े लिखे हैं, उनके तो श्रीमान या छोरा श्रीमान या श्रीमती पूरा जिम्मेवारी महिलन के है, पुरुष के नहीं है. वो तो बाहर से अब लगा हुआ था खाना लेते हैं और कोई गलती भाई तो डांटो खाओ मारे मारो जाओ गारी खाओ. शिक्षित परिवार है तो उस शिक्षित महिला और पुरुष एकदम जानकारी होते ऊपर कि महिला हमरे बाहर जाती, हम भी बाहर जाते थे तो सुबह जब महिला उठे तो पुरुष भी उठते हैं,
जिको शिक्षित है और अशिक्षित में वो ना समझते हैं, जो कुछ काम करे महिला ही करे, महिला ही करे। जैसे आप और हम लोग जैसे बस चूल्हे के अंदर घर के अंदर रह गए, वैसे हमारे बच्चे भी कहना चाहिए या नहीं? यही हम आप लोग के सोच है कि पढ़ाई के अपने तो नहीं थोड़ा रखेंगे कि घर में मात्र बस बाहर दुनिया देखेंगे। I'm back from Nepalganj, right in the heart of Kathmandu city. This is Tamil. Once you're here, you realize what kind of attractions lay in store for people from underdeveloped parts of the country. This city signifies development, modernity, a fast-paced life. Essentially things that they've never experienced before in their lives. And this aspiration is exactly what the traffickers exploit. I met Surendra Powder, who's been a journalist working out of Kathmandu for over a decade. Talking to Surendra helped me understand the root cause of human trafficking in Nepal. जब आप traffickers को interview वगैरह करते हैं और जब उनको पकड़ लेते हैं उसके बाद उनको बुरा लगता है या क्या, मतलब उनके दिमाग में क्या चल रहा होता है? जब उनको पुलिस ने पकड़ती है तो उसको जरूर वो बोलते हैं हमको अनजान में किया, ये पता नहीं था हमको ऐसा होगा। जब वो लोग तारीख में छूट जाते हैं अदालत से, फिर वही काम शुरू करते हैं। 2011 से 19 तक नेपाल में 62 लाख पासपोर्ट जारी हुए हैं, एवरेज में पर ईयर मोर देन 6 लाख। इतने पासपोर्ट क्यों बन रहे हैं? और उसमें से 2000 से ज़्यादा 14 से 18 वर्ष तक के टीनेजर्स है। जिन देश में ट्रैफिकिंग हो रही है उसके एक ही कारण है, वहाँ नेपाली को ऑनरेबल वीसा मिलेगी। अगर आप अमेरिका की बात किए तो नेपाल से 50-60 लाख देख बुझा कर वो अमेरिका चल जाते हो थ्रू लैटिन अमेरिकी कंट्री। नेपाल ने रिक्वेस्ट किया है कि जो भी नेपालीज इंडियन एयरपोर्ट होकर दूसरी देश जाएंगे उसको इमिग्रेशन में नो ऑब्जेक्शन लेटर दिखाना पड़ता है, अगर उसके पास वो नहीं है तो उसको नहीं जाने दी जाएगी। और ये सब बेरोजगार की समस्या है, अगर रोजगार किसी देश में हो जाती तो कोई भी बाहर नहीं जाता। I came to Kathmandu to figure out why the trafficking of women from the Nepal-India border is so commonplace. And I realized that yes, this is a problem that's got to do with how the two countries deal with it. Nepal and India have to formulate better laws to tackle the problem of trafficking. But this problem is not limited to the way authorities deal with it. All the women that I've met over the last few days have all faced pressures from the society and the culture that they've been a part of. Those that were trafficked and then rescued are now helping other survivors rebuild their lives. But it's not their battle alone. Human trafficking is closely linked to migration. People move because they don't have the opportunities to better their lives where they live. And this wanting to move for a better life gives traffickers the chance to exploit them. अभी लाइफ में क्या चल रहा है आपके? अहिले त केही छैन, अब अर्को महिनाबाट थिएटर जान्छु, फ्रे एक्टिङ सिक्छु, मलाई एउटा राम्रो एक्टर बन्नु छ। अनि एक्टिङले गर्दा चाहिँ अहिले म जोस मेरो सबै कुराहरू पछाडिको सबै कुराहरू बिर्सेर अगाडि बढ्दैछु अनि खुसी लागिरहेको छ। त्यही हो, जोस म खुसी हुन्छु होला आफ्नो लागि, आफ्नो लाइफ चाहिँ जोस रमाइलो बनाउँछु होला। हाथी लाया ले भागदा